हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। देखो सुबह का 8 बज गया और मोहन हमारे स्कूल जाने को रेडी है एकदम, लेकिन अभी तक खाना नहीं बना है। खाना ये देखो रखा बनने को, ये देखो सब्जी रखी है कटी, अभी खाना नहीं बना है। और उसका कारण है कि खाना बनाने वाला जो व्यक्ति है वो, ये देखो सुमन, ये है सुमन, बीमार पड़े हैं। तबीयत खराब है। जब मेरी इतनी तेज लेटरिंग हो रही है, पेट में दर्द हो रही है, बुखार है, आते पानी में सब में दर्द है, तो हमारी हिम्मत नहीं पड़ रही बनाई बन की। तबीयत इनकी बिगड़ गई है आज, तो इस वजह से ये आज खाना नहीं बना पा रही हैं। और इसी कारण से बच्चा आज बिना खाना खाए स्कूल जा रहे हैं। 8 बज गए हैं सुबह के, तो स्कूल टाइम होगा बच्चों को, तो बच्चा जा रहे हैं। तुम ही बना ले। अब हमें बनाना नहीं आता, हमें अगर बनाया तो भैया हम ही बना लेते। तो सीखो बनाई वो है, हमारी तो तबीयत खराब हो जा जब वो तब फिर को बनाई है यो। तो बच्चा देखो स्कूल जाने को है, अब ये देखो जा रहे हैं। झोला काम हो तुम्हारा। देखो मोहन हमारे स्कूल चल गए हैं। पैरन में दर्द है, जब उल्टी दस्त होता है तो पैरन में दर्द होता ही है। जाओ बेटा तुम जाओ। जब दवा लियो नहीं का हुई है हेमन दाब देने, हम नहीं दाब दे, ये पुठा मारन करे दाब दे। तो फ्रेंड, सुमन की तबीयत खराब है और फिर हम रोटी बना रही हैं। को बनाई है और हम नहीं बनाई है, पहले बताओ। बनाने तो पर यही लड़का बच्चा भूखे प्यासे घूमिए ना। तो सुमन तुम्हारी तबीयत खराब है, तुम खाना बना रही हैं। को बनाइए ले खाने हो तो आ जाओ। को बनाइए और तुम्हारा तुम्हें तारबो नहीं याद, तुम्हारे लड़कन का तारबो नहीं याद है, तो को बनाइए फिर पहले बताओ। तबीयत खराब है कुछ हो बनाने तो पर यही पर है हमें। चाहे बिल्कुल खटिया पे इसे मर जान को दर्द तो हमें थोपने पर है रोटी। बनाइयो तुम रोटी, अब आओ आओ बनाओ रोटी तो की। अब बिटिया कहूँ तलाश है एक, नसीब में लिखाए के चले थे बिटिया। हैं? बिटिया होती तो सारा हो तो। और न करो दवाई, कल से बीमार है फ्रेंड लोग, इनने मेरी दवाई नहीं ली है। रुपया नहीं है। रुपया नहीं है तो रोटी खाओ चाहिए तो करो दवाई, रुपया हुआ चाहे ना हुआ। चलो अब तुम ऐसो करो, खाना बनाए लो और जितो खबर तो खा लो, और बाकी चलो तुम्हारा इलाज कराए चले आज। ये इलाज कर रही है जाए हमारी आज। जब यह जान लिया था मेरे को आँख या देखा था नहीं रही रोटी उटी कर, जो दिन रोटी 11 बजे मिला था वही दिन फिक्र हो जाता दवाई की। और एक है पहले तो कहा मरो तो मर जाओ कोई फर्क नहीं, अब मर जाओ सही रहा है ना यार, ना का। हमारी बच्चन की देख रेख को करे। तुम करियो भाई, हैं? तुम करियो अपने बच्चन की देख रहे। रोटी तो तुम टेढ़ी मेढ़ी बना रही है, बड़ी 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 टेढ़ी मेढ़ी का जेकी तबीयत नहीं सही होती या कहा जल्दी कैसे करके जल्दी बन जाए रोटी। चलो ठीक है। इतनी जो पेट पिराए रहो ये ना, पेट मरोड़ रहो, मेरे दर्द हो रही है बहुत ये बहुत पिरात है। ये तुम्हारी तबीयत बिगड़ी कैसे, थोड़ी ये बता दो। तो मैं तो डरवाए थे कि चना डाल दो, फूलन चना डाल दो, हमने कही थी हम नहीं डरे हैं। इनने डरवाए थे चना फूलन, हमने फुलाए के उबाल के फिर सवेरे तले, और तलेबन के बाद फिर भैया फिर सब मैंने खाए तो हम उन खाए ले। खबे तो जो ये उतने या तो वाने के इतने खाए ले कहूँ खाए तो इतने आते, लेकिन वे कर गए कुतार तो कर गए का करे कहूँ या पहले बताओ। तब तो अपन चना फलवाए हमारे, एक है हमारे फलवाए थे कि कैसे बीमार हो जाएगा। कल से अब तक हमने एक कौरो रोटी नहीं खाई है समझ लो। एकदम चना तो खा लेते दाब के, पर इतने नहीं खाए लेते, इतने खाए थे मात्र एकदम। चलो जल्दी खाना बनाओ फिर तुम्हें दबा लिबा चले हैं। देख रहे हैं मैं फ्रेंड, सुमन की दवा आ गई है और अब ये दवा खान जा रही हैं। हाँ, बड़ी वाली बीमार है। देखो सैली दवा आई है एक बार, देखो
पेट की दवा, बुखार की दवा, गैस की दवा, बड़ी वाली बीमार है। बहुत करूँगा। देखो बहन, ये बीमार है और ठंडा पी रहे हैं। खांसी को सिरप है। स्टिंग कब से खांसी का सिरप बन गो भाई? खांसी का सिरप है। दिखाओ दिखाओ, दूध ये दिखाओ। देखो खांसी का सिरप है। ये बोतल दिखाओ। देखो हाँ, ये स्टिंग की बोतल है और खांसी का सिरप बता रहे हैं। खांसी को है। हाँ, लाल लाल तो खांसी को वो तो सिरप वो ये लाल लाल देखो ना मां। स्टिंग सरस खांसी को सिरप है। ये ना अरे, ये स्टिंग की बोतल पी रहे हैं, स्टिंग की। सरस तो पी रहे देखो ना मन सरस है ना दिखाओ है। सरस कर गया वाली पी। सरस कौन सी पी रहे? दिखाओ सरस इधर। सरस दिखा आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। देखो सरस पेस्पी पी रहे हैं। सरस अब खांसी नीचे को करो। पी रहे। और तुम्हारी हमारी स्टिंग, खांसी की है खांसी की। तुम्हारी स्टिंग, ये देखो बीमार आदमी है क्या ये। सरस खांसी की तो है। हाँ स्टिंग खांसी को होता है। हाँ अच्छी बात है। और तुम्हारी काहे की है? जुकाम की? उनके जुकाम बुखार की है। देखो दवा खा के दंड हो गई हैं और मुस्कान लगी हैं, परे परे आराम कर रही हैं। और क्या करें ना अब तबीयत ठीक है? अब है आराम थोड़ी थोड़ी है। चलो। लेकिन अब गैस बनी है बहुत पेट में। गैस बनी है? हाँ वो सिलेंडर धरो भाई, भर दो वो धरो। हमारे भांजे कह रहे माई फूक गई है कहीं। तो फूकी तो दिखाई रही है। शकल 12 बज गए। सकल पे घंटा लीटर के हिसाब से जूता बजो हुआ। चलो फिर ठीक है, हाँ हम ब्लॉग खत्म कर दें। हाँ हाँ, अगर ब्लॉग अब हम ब्लॉग यहीं खत्म कर रहे हैं। अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करियो। ठीक बाय बाय टाटा। अगले ब्लॉग को इंतजार कर दिए। जब ठीक हो जाए। ठीक हो जाए तब बनाइए आके पहले बनाइए नहीं हम। मोहन का कह रही बीमार लग रही है। अरे यार बीमार नहीं इनका है तुम्हारे मन से का बिल्कुल मर ही जान तुम्हें तो नहीं हो कि बीमार है। दवा खा चुके दुनिया की। देख लो सवेरे से दवा पे दवा खा रहे हैं तो नहीं ठीक होंगे ना। स्टिंग की बोतल पी गए, खांसी की सिरप समझ गए। खांसी की सिरप बतो। स्टिंग की बोतल पी गई, खांसी समझ गए। खांसी की सिरप बतो खांसी पियो। कि खांसी का सिरप लाल होता है कहीं और कहीं स्टिंग भी लाल होता है तो खांसी सही हो जाएगी। खांसी को तो ये डरी हुई है अब दिखाए ना मैंने किसी को ना खाए ले जा। दिखाओ नहीं जाता जा देखो खांसी की दवाई है। अब उन्हें डरो या मैं देखो खांसी को तो यही सिरप। चलो फिर ठीक है, ओके बाय।